अगर आपकी जेब में है 60,000 रुपए एंड आप एक परफेक्ट दुकान ढूंढ रहे हो जिसके अंदर आप गेमिंग पीसी बिल्ड बाय कर सकते हो, तो आपके लिए रिक्स ऑफ इंडिया एकदम परफेक्ट डेस्टिनेशन है। तो बात करते हैं आपके लिए ये पीसी बिल्ड के बारे में, क्या क्या प्रोडक्ट रहने वाले हैं। Ryzen 5 का प्रोसेसर रहने वाला है 5506 को 12 परफॉर्मेंस के साथ में। मदरबोर्ड MSI का B450 MSI का यूज करें, 2 रैम स्लॉट के साथ में मदरबोर्ड आ जाएगा आपका। ग्राफिक कार्ड Zotac का RTX 3050 8GB। भाई गेमिंग एडिटिंग कितनी स्ट्रॉन्ग हो जाएगी इसमें। 8GB की रैम DDR4 यूज करे, 256GB की SATA SSD यूज कर रहे। पावर सप्लाई एंटेक की 550 वोट यूज कर रहे। कैबिनेटिक पिस्टन लुक में भाई प्यारा सा एंटी स्पोर्ट्स का यूज कर रहे। कलर अपने मर्जी अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। प्राइस आपको मिल जाएगा 60,000 रुपए। बाय करने के लिए आपको पड़ेगा रिक्स ऑफ इंडिया पे। कॉन्टैक्ट नंबर आपको मिल जाएगा स्क्रीन पे।